ये जो चारों तरफ जो स्क्रू होते हैं उनको हमने फिट कर दिए हैं। हम यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि हमारे जो मदरबोर्ड है वो सारे सही से फिट हो गए हुए हैं, तो ये सारे पोर्ट्स हैं जो कि बाहर आ जाते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं ग्राफिक कार्ड्स का पोर्ट भी बाहर आ गया है। ये मदरबोर्ड की जो भी सारे पोर्ट होते हैं, बीजीए, साउंड पोर्ट और थिनर, ये सब क्या हुआ है हमारे बाहर आ गए। ये हमने इसमें कनेक्ट कर दिया। अब हमें इसको बताएं, इसको कनेक्ट करना बताइए किससे क्या कनेक्ट करता है और इससे क्या काम होता है। ये डाटा को ट्रांसफ़र करता है, ये क्या होती है, साटा केबल होती है।